बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम पाई बना रहे हैं। हम इसमें प्याज काट के लहसुन का छील के रखा हुआ है और 4 प्याज हैं और एक गड्डी लहसुन की है, ये डालूँगी। पानी डाला है, कुकर को वेट लगवाऊँगी, ये मसाला गला लूँगी। लगवा दिए 10-15-20 मिनट ये वेट कर, मसाला गल गया है। इसमें डाली पाए, जाएगा नमक, लाल मिर्चें 1 टेबलस्पून, हल्दी, डाली मैंने हल्दी, इसमें पानी डालूंगी, वेट लगवाऊंगी अपने पाई गलाने के लिए। वेट मैंने लगवा दिए। पाए हमारे गल गए हैं और मैं इसे अच्छी तरह भून रही हूँ। अल्लाह ताला रहम करे, बहुत गंदी वबा फैली कोरोना की। दुआ करें अल्लाह ताला ये वबा डाले, आमीन सुम्मा आमीन, सबको अपनी हिफ्ज़-ए-ईमान में रखे। ये पाए अच्छी तरह मैं भून रही हूँ। मारना किसी पानी में भूननी अच्छी तरह। अच्छी तरह गल गई है माशाल्लाह, बहुत अच्छे गली। डाला है मक्खन, मेरा देसी घी नहीं था, मैंने मक्खन डाल दी है, इससे टेस्ट बड़ा अच्छा आता है शोरबे का। इसमें मैंने डाली काली मिर्च, या मैं डिश आउट कर रही हूँ।
मैंने खा के देखा, बहुत मज़े के बने हैं। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।